सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और प्रेस कीजिए बेल आइकन को ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों देख सकते हो आज ये है हमारे पास फ़ोन जो कि लावा का फ़ोन है। यहाँ पे इसकी हम बैटरी को निकाल के सबसे पहले इसका मॉडल दिखाएंगे। देख सकते हो Z60S और फ़ोन को करते हैं फटाक से बूट। तो फ़ोन हमारा बूट हो चुका है, फ़ोन ऑन हो जाए इसके बाद दिखाते हैं इसका प्रॉब्लम। तो दोस्तों जो हमारे चैनल पर नए यूज़र हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में कीजिए बेल आइकन को भी प्रेस, ताकि जो भी ऐसी वीडियो डाले इसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे और आपके पास भी ऐसी प्रॉब्लम आती है तो दूर कर सको। तो यहाँ पे थोड़ा सा वेट करेंगे, फ़ोन हमारा चालू हो जाए उसका दिखाते हैं इसकी प्रॉब्लम क्या है। तो यहाँ पे फ़ोन हमारा बूट हो चुका है, देख सकते हो। और चलेंगे अपने IMEI चेक करते हैं। यहाँ पे डायल करना है *#06#। तो यहाँ पे देख सकते हो IMEI इनवैलिड है। तो IMEI इनवैलिड दिखा रही है, तो हमको ये आज दूर करना है IMEI इनवैलिड का प्रॉब्लम। तो उसके पहले हम चलेंगे सेटिंग में भी दिखा देते हैं। सिस्टम पे जाएंगे, अबाउट के अंदर सबसे पहले तो इसका मॉडल देख सकते हो। और यहाँ पे प्लस बेसबैंड भी अननोन नहीं है, बेसबैंड है हमारा। तो हमको IMEI को रिपेयर करना होगा। स्टेटस में जाते हैं और IMEI इन्फॉर्मेशन में जाएंगे तो देख सकते हो अननोन दिखा रहा है। तो दोस्तों ये आज इसकी हमको IMEI को रिपेयर करना है, कोई हमको चेंज नहीं करना। जो इसका IMEI है वही IMEI को हमको इस पर रिस्टोर कर देना है, रिपेयर कर देना है। जो है इसका हम वही डालेंगे, बाकी चेंज नहीं करना है, क्योंकि चेंज करना इलीगल है। इसीलिए हम सिर्फ रिपेयर करना है, रिस्टोर करना है, जो इसका है वही डालना है। तो चलेंगे अब अपने लैपटॉप में करेंगे इसका IMEI को रिपेयर हम, और कैसे करेंगे वो आज मैं आपको बताऊँगा। तो यहाँ पे देख सकते हो ये हमारा टूल है जो MAUI मेटा एक्सेस करके लिखा हुआ है, जिसका वर्जन V9.1724.25.00 है। ये ऑल मूवी बिट टूल हैगा। यहाँ पे हम एक्सट्रैक्ट हेयर करते हैं, तो यहाँ पे हमारा ऑलरेडी है, इस पर कोई पासवर्ड वगैरह नहीं है। तो देख सकते हैं हमारा ऑलरेडी एक्सट्रैक्ट है, तो हम इसको कैंसिल करेंगे और यहाँ पे इसका दिखाएंगे हम इसका टूल ये हैगा, देख सकते हो। इस पर डबल क्लिक करेंगे, फिर इसके अंदर आएंगे तो आपको कुछ इस तरीके के ये तीन ऑप्शन आएंगे। ये चीज़ नहीं आएगी, तो ये चीज़ आपको यहाँ से एक्सट्रैक्ट हेयर करना है, तो ये इस तरीके का एप्लीकेशन आ जाएगा। तो फिर यहाँ से आपको सिंपल सा नॉर्मल सा क्लिक करके इंस्टॉल कर लेना है, नेक्स्ट नेक्स्ट करके कोई इस पे। और ये नीचे वाले की जो मेटा DLL कस्टमर लिखा हुआ है, इस पर कुछ नहीं करना, जो चीज़ ऐसे ही वैसे ही रहने देना है। सिर्फ ये चीज़ को आपको एक्सट्रैक्ट करके इंस्टॉल कर लेना है, फिर कट करेंगे इसको। और इंस्टॉल होने के बाद इस एप्लीकेशन का देख सकते हो आइकन कुछ इस तरीके का आएगा, इस पर डबल क्लिक करेंगे और इसको ओपन करके दिखाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो हमारा टूल ओपन हो चुका है, और वर्जन जैसा कि मैंने आपको बोला रहा, यहाँ पे देख सकते हो मिला लेना 9.1724.25.00। और अब हमको चलना है अपने मोबाइल की तरफ। उससे पहले आपको इसकी सेटिंग जान लेनी, नहीं तो ये वर्क नहीं करेगा, क्योंकि मैं भी काफ़ी परेशान हुआ। उसके बाद इसकी ट्रिक पता चली कि कैसे होना है। और उसके पहले देख सकते हो यहाँ पे मैंने IMEI रिपेयर कर चुका था, लेकिन फिर भी मैं आपको दिखा रहा हूँ कि इनकेस आपके पास फ़ोन आता है तो कैसे होगा। मेरे ख्याल से क्रैक से भी किया तो नहीं हुआ, आपके पास हो तो शायद हो जाए। तो यहाँ पे मैंने ट्राई किया तो नहीं हुआ। तो यहाँ पे IMEI डाउनलोड करके आ रहा है, उसके पहले इस पे कुछ और ऑप्शन आएगा, तो टेंशन नहीं लेना है। वर्जन यही है, न्यू न्यू में कुछ और दिखाता है। तो आपको यहाँ ऑप्शन में जाके देख सकते हो ये सेटिंग्स कर लेनी है सारी, जिसमें टिक हो उसको वैसे ही रहने देना, जिस पे ना हो।
उसको टिक लगा देना है। उसके बाद इसको कट करेंगे और चलेंगे अब अपने मोबाइल की तरफ। तो सबसे पहले तो इसका IMEI को चेक करा देते हैं। *#06#, तो इनवैलिड है IMEI, देख सकते हो सेटिंग में भी। तो सबसे पहले तो इसका IMEI को चेक करा देते हैं। *#06#, तो इनवैलिड है IMEI, देख सकते हो सेटिंग में भी एक बार फटाक से जाके दिखा देते हैं। सिस्टम पे जाएंगे, अबाउट के अंदर स्टेटस, फिर IMEI इन्फॉर्मेशन में, तो देख सकते हो अननोन दिखा रहा है। तो चलिए कट करेंगे और फ़ोन को कर देना है स्विच ऑफ। उसके पहले आप इसका IMEI को देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि चेंज नहीं करना। तो यहाँ पे हमने स्विच ऑफ कर दिए, बैटरी को निकाल के दोबारा से लगाएंगे। उसके पहले आप इसका IMEI को देख सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि चेंज नहीं करना हमको, जो IMEI है वही डालनी है। तो आप मिला भी सकते हैं। तो चलिए हमने इसका नोट पैड में इसकी IMEI को टाइप कर लिए रहे, देख सकते हो। और अब हमको क्या करना है, सिंपल सा यहाँ पे रिकनेक्ट का ऑप्शन है, स्विच ऑफ कर देना फ़ोन। रिकनेक्ट पे क्लिक कर दिए हमने और अब हमको सिंपल सी डाटा केबल लगा देनी है। मोड में आ जाएगा यहाँ पे, जैसे कि मैं आपको दिखा दूँ, देख सकते हो मेटा मोड में आ जाएगा हमारा। तो यहाँ पे देख सकते हो हमारा सेट जो है मेटा मोड में आ जाएगा यहाँ पे, तो आपको देख सकते हो, जैसे कि मैं आपको दिखा दूँ, देख सकते हो मेटा मोड में आ जाएगा हमारा सेट तरीके का। और फिर थोड़ा देर वेट करोगे तो आपको देख सकते हो इस तरीके का कोई विंडो ओपन करेगा, आपके सामने एक आइकन आएगा इस तरीके का, जैसा कि मैं सिस्टम में भी दिखा देता हूँ, देख सकते हो इस तरीके का IMEI डाउनलोड करके दिखाएगा। और उसके पहले यहाँ पे जाना चाहूँगा तो आपको कुछ सबसे पहले यहाँ पे ऐसा ऑप्शन आएगा। तो जैसे ही आप डाटा केबल लगाओगे तो इस तरीके का इंटरफेस आएगा, तो उसको आपको कट कर देना है। जब तक ये इस टाइप का एक बॉक्स नहीं ओपन होगा, यहाँ का ये ऑप्शन नहीं ओपन होगा। और फिर इस पे यहाँ से ओपन कर, यहाँ से जाने के बाद आपको यहाँ पे IMEI रिपेयर डाउनलोड, जो IMEI डाउनलोड का ऑप्शन है इसको सिलेक्ट कर लेना है। और फिर यहाँ पे सिंगल एक सिंपल IMEI दिखा रही है आपको, चेंज NV रैम डाटाबेस फाइल जो है, इस पर हम क्लिक करेंगे और फिर यस कर देंगे। तो यहाँ पे जो हमारी फाइल देख सकते हो, यहाँ पे अभी सिम 1 है, सिम 2 हो जाएंगे, मतलब 2 IMEI को फिर हम कर सकते हैं रिपेयर, देख सकते हो यहाँ पे 2 ऑप्शन आ चुके हैं। और अब हमको क्या करना है, सिंपल सा यहाँ जो IMEI है लास्ट का एक डिजिट छोड़ के सारी IMEI को कॉपी कर लेना है और सिम 1 में आके यहाँ पे सिम 1 यहाँ सिलेक्ट करके यहाँ पे 1 सिलेक्ट करना है क्योंकि सिम 1 है, और यहाँ आके पेस्ट। वैसे ही हमको सिम 2 में यहाँ 2 सिलेक्ट करना है और यहाँ पेस्ट करना है लास्ट डिजिट का, इसको भी कॉपी कर लेते हैं, छोड़ के लास्ट डिजिट छोड़ देना है आपको, कॉपी और ये पेस्ट। तो यहाँ पे देख सकते हो लास्ट दोनों डिजिट छोड़ना है, दोनों IMEI का एक एक वर्ड, एक एक नंबर छोड़ देना है बस। और अब हमको क्या करना है, सिंपल सा डाउनलोड टू फ्लैश, देख सकते हो एनवी-रोम डाटाबेस इनिट सक्सेसफुल। और जैसे ही हम यहाँ पे डाउनलोड टू फ्लैश करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हो डाउनलोड IMEI टू सक्सेसफुल लिख के आ चुका है और फ़ोन हमारा मेटा मोड में कनेक्ट है अभी। और सिस्टम में दिखा दूँ तो यहाँ पे देख सकते हो जो हमारी फ़ोन को डिस्कनेक्ट करेंगे, चलेंगे अब अपने मोबाइल को निकाल के दोबारा से लगा देते हैं। और यहाँ पे थोड़ा सा वेट करेंगे, यहाँ पे बूट हो रहा है हमारा फ़ोन। और उसके बाद देखेंगे जो हमारा IMEI रिपेयर हुआ कि नहीं हुआ। दोस्तों यहाँ पे वीडियो स्टेप बाय स्टेप फॉलो करोगे तभी ये रिपेयर होगा, नहीं तो नहीं होगा। नहीं तो वो ऑप्शन जो मैंने जैसा कि बोला वैसा नहीं है, पहले एक एक वीडियो को समझ लेना है, उसके बाद ही वर्क करना है। तो चलिए फ़ोन को हम ऑन कर देते हैं और सबसे पहले हम यहाँ पे डायल करेंगे IMEI चेक करने के लिए *#06#। तो देख सकते हो IMEI का जो प्रॉब्लम था वो दूर हो चुका है। और सेटिंग्स पे भी जाता हूँ मैं, सिस्टम के अंदर अबाउट
स्टेटस और IMEI के अंदर, तो IMEI देख सकते हो यहाँ पे चढ़ चुका है, वो भी फ्री टूल है, कोई टूल का पैसा पेड नहीं करना है, यहाँ पे फ्री कॉस्ट टूल है। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे मॉडल मैं आपको दिखा दूँ एक बार लास्ट पे फिर से, Z60 लावा Z60S। इसके वीडियो पड़े तो हैं लेकिन प्रॉपर तरीके में नहीं बताया है कि कैसे क्या करना है। तो दोस्तों इस ऐसे आपको ये वीडियो इस पे काफ़ी डिटेल मिली है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना और ऐसे सपोर्ट करते रहिए हमारे चैनल को, ताकि आपके लिए हम ऐसी वीडियो और ला सकें अच्छी अच्छी। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस।